Okay. Ready? Chalo rolling. Let's start. Yes, sabse pehle to congratulations baby ke liye kya kehna chahiye. Thank you very much. I'm very happy. Well, I think I've told in many instances. It's come out well. It's all about gold mining. It's a fictional story. It's not just about action. There is a lot of sentiment, and it's a very unique story. That's all I can say right now. You would have seen the trailer, so you guys would have got a brief idea about it. Mouni, you have shot a song in this film. I am doing it. Okay, kar rahe hain. Ji. So, what is this song and your costume? Is it like a club or something? I'm sure it's a situational song, and we are recreating Gali Gali Mein Phirta Hai, which happens to be mine and most people's most favorite, one of the most favorite songs. And Ganesh Masterji is choreographing it. And he is also, it's his movie, so it couldn't have been better than that for me. And the steps are really nice. The song is really groovy. So I'm hoping and praying and keeping my fingers crossed that it does really well. That's what. इस movie के कुछ shorts वगैरह या trailer वगैरह? बहुत अच्छे लगे मुझे दोनों trailer देखे मैंने. और एक तो इतना larger than life लग रहा है and at the same time it seems that the story is there is a certain mystery to it which people will understand I'm sure when they go to the theaters and watch the movie and it looks brilliant and I wish him and the entire team all the very best. मैंने आपने gold film की और ये film में और इस वक्त कपड़े भी आपने gold की जी अब मैं क्या बताऊँ कि शायद gold के साथ कुछ तो relationship है मेरा यश आपका क्या कहना है I'm sure he hasn't seen it. So he's just really embarrassed now. No. See, I think it's her day. She's doing all the hard work. I'm just going there, you know, and enjoying the view. I'm running around. आप लोगों का साथ में कोई डांस या सिंगिंग वगैरह? अभी मास्टर कुछ प्लान किए, so I have to just see because we've just started, so it all depends on how master wants to shoot it. But I think she's doing a fabulous job. I just saw a few clips. And she's looking stunning, so that's very nice. Back to back, you're doing a film also now. Gold ki, abhi ye film mein bhi aap dance kar rahe hai. Kis tarah ka aap dekh rahe hai TV se lagata popularity aapko? देखिए मुझे ना काम करना बहुत अच्छा लगता है मुझे डांस करना बहुत अच्छा लगता है मुझे एक्टिंग करनी बहुत अच्छी लगती है काम होता है एंड आई एम अ वेरी प्राउड टीवी एक्टर इट हैज गिवन मी एवरीथिंग दैट आई हैव टुडे सो फिल्म्स आई एम रियली एक्साइटेड अबाउट बिकॉज इट्स अ न्यू चैप्टर ऑफ माय लाइफ एंड आई वांट टू गिव इट माय ऑल एंड लेट्स सी व्हाट हैपेंस अरे द मैन ऑफ द आवर इज हियर मास्टर इज सॉरी यू सेइंग अरे हम इतना प्रमोशन मेरा करियर में नहीं किया जिंदगी में नहीं किया जितना वो रहा सो वी आर नॉट यूज टू सच उतना प्रमोशन करके उतना वी डोंट डू सच इन सच स्केल बट आई एम एंजॉइंग इट सो ऑल ऑफ यू आर रियली सपोर्टिंग अस एंड आई कैन सी इन ऑल द चैनल्स यू बीन प्रमोटिंग अ फिल्म सो आई हैव टू बी थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू तो आज मजा आ रहा है कल प्रभास के साथ कोई आपको देखा गया था तो क्या प्रभास की इस फिल्म में हमें कई गाने या तो नो नो दिखेंगे बट बस ऐसे ही डिनर पे गए थे यार बस और कुछ नहीं आपको पर्सनली बॉलीवुड से किसी का कोई कॉल या ऐसा कुछ अभी तक नहीं आया ओके सर आपसे जानना चाहेंगे कि किस तरीके का डांस होने वाला है ये त्रिदेव का पुराना गाना है गली गली में और बहुत ही कमाल का रिमिक्स किया तनिष ने और ये फिल्म का मैंने जब ट्रेलर दिखाया था मुझे इन्होंने तो मैं बहुत ही एक्साइट था ये फर्स्ट टाइम वो इस तरह की डिफरेंट फिल्म आ रही है और यश उसमें बहुत ही कमाल का दिख रहा था और बहुत ही मतलब ऐसा लग रहा था यार अगेन कोई यंगरी मैन इज कमिंग बॉलीवुड तो बहुत ही कमाल और गाना जो है ये डिफरेंट है और फर्स्ट टाइम मुझे कहा कि मौनी कर रही है गाना तो मैं बहुत एक्साइट था कि मुझे इसके बाद गाना करना था
He's saying the opposite. I was dying to work with him, and it is like one of my biggest opportunities in my life that I have gotten. So please don't say that. But I'm humbled. गोल्ड में हम लोगों ने गाना किया था, वो फिल्म में रहा नहीं, तो मुझे ऐसा था कि गाना इनके साथ में करूँ. बहुत अच्छी तरह से इन्होंने बहुत मेहनत की, रिहर्सल की, और यकीन माने कि ये फर्स्ट डे इनकी तबीयत ठीक नहीं थी, बहुत बीमार थी, बुखार में था, इन्होंने फिर भी बहुत अच्छा किया. और मुझे लगता है कि वन ऑफ द बेस्ट गाना होगा ये इस फिल्म का, कि मेरे आफ्टर चिकनी चमली शूट दिस सॉन्ग. काला चश्मा मेरा नहीं था. चिकनी चमेली, चिकनी चमेली. सर आप इसका एक्सपीरियंस के बारे में कुछ बताइए. देखिए मैं यही कह रहा हूँ कि मौनी के साथ मुझे फर्स्ट टाइम हम लोग गाना कर रहे हैं, और बहुत ही हार्ड वर्क किया है, और एक्सेल फिल्म में प्रमोट कर रही है इसको, प्रेजेंट कर रही है, बहुत बड़ी बात है. क्योंकि मुझे ऐसा फील है जैसे बाहुबली एक वक्त पे आई थी, और वैसे ये फिल्म KGF को प्रमोट कर रहा है बहुत वैसे, और जिस तरह से मैंने फिल्म को शूट करते हुए देखा है. एंड इवन आई एम वर्किंग विथ द DOP भुवन, सेम फिल्म. सो मतलब इतना उन लोग में ये है फिल्म को लेके और गाने को लेके, तो बहुत ही एक्साइट हूँ. ये फिल्म कब आएगी, कब हमारा गाना आएगा, और इस तरह की फिल्म चलेगी. मैंने ये एक आइकॉनिक सॉन्ग था, कुछ डर रहती थी देखा जाए जी, इस तरह का प्रेशर था कुछ कि ऑडियंस ना पसंद करेगी उस वक्त में ग्रुप में ये गाना मैं कोरियोग्राफ कर रहा हूँ, तो मुझे खुद को बहुत टेंशन है. तो हम लोगों ने बहुत फोकस किया रिहर्सल पे, कॉस्ट्यूम पे, डिजाइन पे, बहुत मेहनत की है. इवन मौनी ने बहुत मेहनत की, और प्रोडक्शन ने बहुत मेहनत की है, जो चाहिए वो दिया है. अरे मैं तो हजार बार बोल चुका हूँ, उसी उससे कुछ नहीं होता है. हर इंडस्ट्री में एक दो फिल्म के लिए जगह रहती है हर वीक, और उसके ऊपर क्या है ना, एक फिल्म अच्छी चलेगी तो लोगों को, और एक फिल्म मार्केट पे है तो उसको भी देखेंगे, वो अच्छे मूड में रहते हैं. अगर एक फिल्म अच्छी नहीं लगी फिर भी जाके दूसरा फिल्म देखते हैं, अगर उसके बारे में अच्छी टॉक हो, क्योंकि उस बैड एंगर से आना चाहते हैं. सो इट मींस देयर इज स्कोप फॉर 2 or 3 फिल्म्स इन एवरी मार्केट, सो इट शुडंट डिस्टर्ब. एंड इट्स ओके यार, कभी कभी क्या होता है ना, अच्छे डेट के लिए कॉम्पिटिशन तो रहेगा. गणेश सर आपने ऐसा भी बताया कि मौनी के साथ आपने गोल्ड में एक सॉन्ग शूट किया था जो आया नहीं, उसके बारे में अगर कुछ डिटेल्स बताया. नहीं, वो फिल्म में मतलब गाना बहुत अच्छा था, लेकिन वो शायद कहानी वाइज जा नहीं रहा था, वो स्टोरी वाइज जा नहीं रहा था, और उन्होंने लंदन में शूट किया था. तो बस वो एक अफसोस था कि मैंने इनके साथ इतना अच्छा गाना किया था, तो पूरी भड़ास मैंने इस गाने में निकाली. दैट्स गुड फॉर अस. आपको बता दूं, इतने सुंदर सुंदर स्टेप्स है, इतनी प्यारी कोरियोग्राफी है, एवरीथिंग इज सो न्यू एंड सो लाइक ही इज अ पोएट. ही ट्रीट्स हिज कोरियोग्राफी लाइक अ पेंटिंग, सो दैट्स हाउ ही थिंक्स अबाउट हिज शॉट्स एंड हिज स्टेप्स. सो ही इज अ जीनियस एंड आई एम द लकीएस्ट पर्सन राइट नाउ टू बी वर्किंग विद हिम. थैंक यू. थैंक यू वेरी मच. लास्ट क्वेश्चन, आई थिंक दैट थिंग इज गॉन नाउ. रीजनल फिल्म या बॉलीवुड फिल्म ऐसे कुछ नहीं है, ये इंडियन फिल्म है. कहीं से भी बनाओ आप, एक फिल्म अच्छी है तो सब देखते हैं. एंड आर इंटेंशन इज़ टू रीच टू ऑल ऑफ द हिंदी ऑडियंस, वाइडर ऑडियंस. सो उसमें हमें फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो रीजनल है या बॉलीवुड है. बॉलीवुड हो गया, सो इट्स ऑल आउटडेटेड थिंग. वो अभी वो रहा ही नहीं. आप अगर ये फिल्म देखोगे तो मैं तो बॉलीवुड के, मैं तो हॉलीवुड के साथ इसकी टक्कर हुआ. दैट मच स्केल एंड उन्होंने इतना अच्छा कंटेंट किया हुआ. सिनेमा बहुत अच्छा है, वो अभी रिजनेबल का कुछ रहा नहीं है सब. इसके अलावा सर सुभाष भाई को क्लीन चिट मिल गई है नीतू मूवी. हाँ मेरे को शॉट रेडी है, मैं जाके आता हूँ. थैंक यू. ये कहूँगी कि हीरो के साथ दोनों फिल्मों को ऑल द बेस्ट कहना चाहूँगी. मेर इट्स वी आर अ कंट्री ऑफ मिलियंस एंड बिलियंस ऑफ पीपल, सो आई एम श्योर
and there are enough theaters, so please go and watch both the films. But more people watch and go and watch this film. And there's a fabulous number, and he has done a fabulous job, and the film looks great. So please, I would request all my fans to go and come and give us some love. Thank you. Same here. See, it is not like. जैसे कन्नड़ मूवी से उपेंद्र थे मतलब all over marketing अभी चल रहा था तो उनके बाद आपका भी इसका तो marketing चल रहा international level में तो उसके बारे में क्या कहेंगे? नहीं ये मेरा marketing नहीं चल रहा है मेरा marketing चलाना होता तो कब का चला लेता. So it is about film. I'm very confident about this film. That's the reason. Promotion जब हम इस market पे आए तो promote करना चाहिए लोगों को पहुंचाना चाहिए. And it is not nice to compare. See, कि एक बार दो बार बोला अभी हर इसमें if I start taking zeros name because I'm a शाहरुख खान fan. अगर ऐसे बताता जाएंगे तो लोग सोचेंगे कि ये सिर्फ ये नाम इस्तेमाल कर रहे हैं. So let's leave it. I think I have answered enough of times. So 21st है, देखेंगे. आप भी देखिए, trailer पसंद आई है तो film देखिए. Support us. That's all. मैंने इस सीजन एक भी एपिसोड नहीं देखा और कोई रीजन नहीं है, बस टाइम नहीं मिला. और प्लीज होप एंड प्रे दैट मुझे ऐसे टाइम ना मिले घर पे बैठ के शो देखने के लिए. थैंक यू. आई एम अ ह्यूज ह्यूज सलमान खान फैन बट दिस टाइम आई रियली डिडंट हैव द टाइम टू वॉच इट सो दैट्स व्हाई आई हैवंट वॉच्ड इट. दिवाली तो हो गया ना. Okay, happy new year. Have a great year ahead. All of you have a very happy and prosperous new year and a great year ahead. Thank you. Thank you.